Yes, a very good morning to all of you. So yesterday we were doing formula for the area of the triangles. I told you two way to learn the to remember the formula, that if we are given the vertices of the triangle, how to write the formula for the area of the triangle. Yesterday five students were present. Saksham, you were absent, na? You might have attended class at home. Can you tell me the formula for area of triangle? If a triangle is having the vertices x1 y1 x2 y2 and x3 y3, then how you will define the area? What will be the formula for finding out the area? Book mein dekhne ki bajaye aapne kal seekha hoga, accordingly tell me, have you attended the class yesterday? No na, to fir sach bol do pehle instantly. Haan ji Ekjot, can you tell me the area of the triangle formula? क्लास अटेंड की थी घर पे? यही तो प्रॉब्लम है, क्लास हमने अटेंड नहीं करनी. केशव रिक्की, क्लास ही नहीं अटेंड करी होनी घर पे, है ना? जरूरत ही नहीं है. विनीत, अच्छा. दिलप्रीत सिंह, तो आए, आप तो आए थे, आपको तो बताना चाहिए. हाफ ब्रैकेट स्टार्ट देन x1, अच्छा, x1 y2 माइनस y3. स्टैंड अप, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टैंड अप, देन प्लस कलर टू आना x2, देन y कौन सा आना है अब, y3 माइनस फाइव. बच्चे आई एम योर टीचर, नर्सरी से पढ़ नहीं रही हूँ मैं आपके साथ, ठीक से बोलो आप. हाँ, देन प्लस एक्स थ्री वाई वन. दिल भी थोड़ा एटिकेट सीखो बेटे, टू आना थ्री आना ऐसे बोलते हैं. चलो सो बैठ जाइए. लेट मी रिपीट द वे टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला. We are having the vertices x1, y1, x2, y2, and x3, y3. So something will be there which will be out of the bracket, and some of the variables will be inside the bracket. You start with x variable, x1, 6 mein 1 hai, aage 2 aa jayega, y2 minus y3. Then plus 6 mein ab x2, bahar x aane hai hamesha, this is x2. 6 mein 2 hai, then inside it will be 3. 2 ke baad 2 ko kaun follow karta hai? 3. माइनस थ्री फॉलोड बाय वन, देन एक्स थ्री सिक्स में थ्री, थ्री इज फॉलोड बाय वन, एंड देन वन इज फॉलोड बाय टू. दिस इज द वे टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला. सो यस्टरडे आई वाज टेलिंग यू दैट दिस टॉपिक हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम योर सिलेबस, दैट एरिया ऑफ ट्राइंगल. व्हाई वी आर डूइंग दिस फॉर्मूला लेट मी टेल यू, बिकॉज नाउ दिस टाइम द पेपर विल बी ऑब्जेक्टिव, सो यू शुड नो द ट्रिक्स और द स्मॉल मेथड्स ऑफ डूइंग द थिंग्स. On that day, when we were doing the first exercise, I told you that how to prove three points to be collinear. Points ko collinear kaise prove karte hain? Collinear means that the three points lie in a single line. How? If combination of two, agar kisi do distances ka sum tisre distance ke equal ho aa jaye, points aise bhi ho sakte hain, A, C, B. So the procedure can be like this, AC plus CB equal to AB. Points can be like B, agar hamare paas middle mein A ho jaye, points can be like this, BA plus AC equal to BC. These are the three ways to see that whether the points are collinear or not. If any of the three relations is satisfied, then the points are collinear. And if it is not satisfied, we say that the points are not collinear. This is little bit lengthy method. You find the distances, then you add the two distance, and then you see that whether the addition is equal to the third distance or not, right? Just to overcome the complication of the method, the area of the triangle is useful in these cases. Let me tell you how. जैसे कि ये तीन points हैं, ये points collinear हैं, ठीक है? अगर इनमें से एक भी पॉइंट ऊपर उठ जाए, यानी कि एक लाइन में ना रहे, दे बिकम नॉन कोलिनियर. लाइक आई एम पिकिंग आउट बी, बी को अगर मैं यहाँ पे ले आऊं, यहां से उठ गया, देन दीज पॉइंट्स विल फॉर्म अ ट्राइंगल.
देन देयर एग्जिस्ट सम एरिया ऑफ द ट्राइंगल। जैसे जैसे एक पॉइंट बी नीचे जाता जाएगा एक टाइम ऐसा आएगा दिस पॉइंट बी विल लाई ऑन द लाइन ए सी, एंड व्हेन दिस पॉइंट बी लाइज ऑन लाइन ए सी व्हाट हैपेंड, ट्राइंगल हैज वैनिश्ड, ट्राइंगल खत्म हो गया। इसका मतलब जब पॉइंट्स कोलिनियर होंगे उनसे बनने वाले ट्राइंगल का एरिया हमेशा क्या हो जाएगा, बोलो स्पीक अप, आपके सामने मैंने एक्टिविटी की है, यहाँ पे था ये पॉइंट एंड ट्रायंगल वाज फॉर्मड, धीरे धीरे इस पॉइंट को हम नीचे लाते गए, ट्रायंगल का एरिया इतना हो गया और कम हो गया और कम हो गया और कम हो गया, एंड देयर विल कम अ कंडीशन व्हेन दिस पॉइंट विल लाई ऑन द लाइन, एंड इन सच केस व्हाट यू विल से अबाउट एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी, ट्रायंगल हैज वैनिश्ड, देन एरिया एरिया बिकम जीरो। जब ट्राइंगल ही नहीं रहा तो एरिया कहां से रहेगा, नहीं जब ट्राइंगल ही नहीं है तो एरिया कैसे रहेगा। तो अगर हमारे पास यहाँ पे ट्राइंगल ही खत्म हो गया तो हम कहेंगे दीज पॉइंट्स आर कोलिनियर। सो व्हाट कंडीशन वी डेवलप फ्रॉम हियर, फॉर थ्री पॉइंट्स टू बी कोलिनियर द एरिया फॉर्म्ड बाय द ट्राइंगल शुड बी इक्वल टू जीरो। यानी कि अगर पेपर में आपके पास क्वेश्चन आ जाता है ट्रू फॉल्स में आए या किसी तरह से भी फॉर्म में आए, आपने ये याद रखना है दैट फॉर द पॉइंट्स टू बी कोलिनियर एरिया मस्ट बी इक्वल टू जीरो। जैसे मान लो पेपर में आ गया थ्री पॉइंट्स ए बी सी आर कोलिनियर, अगर मैं इसको एज ए एम सी क्यू लेना चाहूँ, थ्री पॉइंट्स ए बी सी आर कोलिनियर, देन एरिया ए बी सी दिस इज इक्वल टू थ्री स्क्वेयर यूनिट्स, एरिया इज फोर स्क्वेयर यूनिट्स, एरिया इज फाइव स्क्वेयर यूनिट्स और एरिया इज जीरो, विच ऑप्शन इज करेक्ट, फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट दैट एरिया विल बी जीरो, राइट। तो वहां पे आपने यहाँ पे पॉइंट्स को लीनियर करने के बजाय, मतलब चेक करने के बजाय डिस्टेंस से, आपने एक तरीका याद कर लिया दैट द पॉइंट्स विल बी कोलिनियर इफ देयर एरिया इक्वल्स टू जीरो। अब इसमें एक क्वेश्चन और बनता है, वो भी बता देती हूँ क्योंकि हमने एक्सरसाइज नहीं करनी। मान लो मैं क्वेश्चन ही उठा के फिर यहां से करवाती हूँ, जैसे हमारे पास मान लो तीन पॉइंट्स हैं ए टू थ्री, एग्जांपल आई एम टेकिंग बी फोर के एंड सी सिक्स माइनस थ्री, दीज पॉइंट्स आर गिवन टू बी कोलिनियर एंड वी वांट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के, के की वैल्यू फाइंड करनी है। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, पॉइंट्स कोलिनियर है इसलिए मैं लिख लेता हूँ ए बी प्लस बी सी इज इक्वल टू ए सी, वहां से इक्वेशन बन जाएगी, के की वैल्यू आ जाएगी। दिस इज मेथड इन विच डेफिनेटली यू आर गोइंग टू डू सम मिस्टेक। So just to avoid that, we will use the concept of area. As the points are collinear, so which condition we will take up? We will take up the condition area triangle ABC equals to zero. यहाँ से इस condition से we will proceed that area triangle ABC is equal to zero. अब area find करने का तरीका क्या होता है, पहले आप x1 y1 यानी कि 2 3, x2 y2 यानी कि 4 k एंड x3 y3 यानी कि 6 माइनस 3, आपने x1 y1 x2 y2 और x3 y3 की वैल्यूज लिख ली। अब यहाँ पे फॉर्मूला रिप्लेस करो, हाफ x1 1 फॉलोड बाय 2 माइनस 3 प्लस x2 2 फॉलोड बाय 3 माइनस 1 प्लस x3 3 फॉलोड बाय 2 माइनस 1 इक्वल टू 0। ये कंडीशन लगा ली हमने, वैल्यूज पुट करो, हाफ x1 की वैल्यू हमारे पास 2, उधर से वैल्यू पुट कर रही हूँ, y2 इज k, y3 इज माइनस 3, सो माइनस 2 माइनस आ गए, मैंने ब्रैकेट लगा दिया, प्लस x2 इज 4, y3 इज माइनस 3, माइनस y1 इज 3, प्लस x3 इज 6, y2 इज k, माइनस y1 इज 3 इक्वल टू 0। सो रिप्लेसिंग द वैल्यूज ऑफ x1 y1 x2 y2 एंड x3 y3 in the formula you are reaching here, so this is 1 by 2 opening the bracket 2k minus minus plus 2 3s are 6 minus minus plus minus 6 into 4 minus 24 plus 6k minus 18 equals to 0. 2 goes here will vanish, so 2k plus 6k this becomes 8k, this is minus 12 minus 18 equal to 0, this becomes 8k minus
फोर्टी नहीं आना चाहिए, फोर्टी यहाँ पे, हाँ यहाँ पे माइनस है, दिस गेट कैंसिल, 8k इक्वल टू जीरो, सो दिस इंप्लाइज k इक्वल टू जीरो. सो दिस इज द बेटर मेथड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ द अननोन. इंस्टेड ऑफ यूजिंग द रिलेशन ए बी बी सी सी ए, यू यूज द रिलेशन दैट द पॉइंट्स आर कोलिनियर, देन एरिया फॉर्मड बाय द पॉइंट्स बाय द ट्राइंगल विल बी इक्वल टू जीरो. ये कंडीशन आपने याद रखनी है. पॉइंट्स कोलिनियर कब होते हैं? अगर ट्राइंगल, उनसे बनने वाले ट्राइंगल का एरिया क्या हो जाए? जीरो. तो अपने दिमाग में ये ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन याद रखना कि जैसे जैसे ये थर्ड पॉइंट ट्राइंगल की वर्टेक्स नीचे की तरफ आती जाती है, देयर कम अ टाइम व्हेन इट लाइज ऑन द लाइन, एंड इन दैट केस ट्राइंगल विल गेट वैनिश्ड एंड एरिया ऑफ द ट्राइंगल विल बिकम जीरो. सो पॉइंट्स आर कोलिनियर, देयरफॉर एरिया इज इक्वल टू जीरो. यूजिंग द फॉर्मूला ऑफ एरिया and putting the value reaching at k equal to 0. So 7.3 exercise, no doubt it's been deleted, just told you to save your time as the paper will be objective. So aapne 7.3 nahi karni, ye wala method yaad rakhna. Exercise 7.4, let us start with 7.4 exercise. First question, question number 1, 7.4, determine the ratio in which the line 2x plus y minus 4 equal to 0 divides the line segment joining the point A 2 minus 2 and B 3 7. Let me repeat the question, what he wants to say. He says, find the ratio in which this line segment divide, this line divides the line segment AB. ये line AB line को जिस ratio में divide करती है, वो ratio हमने find करनी है. आपको पता है अगर ये line इसको किसी ratio में divide करेगी, इस तरह से इस line के ऊपर आके बैठ जाएगी. Suppose ये हमारी line है 2x plus y minus 4. इसने AB को अगर किसी रेशियो में डिवाइड करना है तो उस डिवीजन में पूरी लाइन का रोल नहीं होगा. किसका रोल होगा? लाइन पे एक पॉइंट का रोल होगा. लाइन का कोई पॉइंट AB को मीट करेगा और AB को डिवाइड करेगा. इसका मतलब वी विल टेक एनी पॉइंट ऑन दिस लाइन. हम कह देंगे कि इस पॉइंट, इस लाइन पे हमने एक पॉइंट लिया और उसके साथ उस पॉइंट की क्या लेट कर लेंगे? रेशियो. रेशियो हमें लेट करनी पड़ेगी. राइट, सो राइट डाउन, लेट पी एक्स वाई बी एनी पॉइंट, इसको इक्वेशन नंबर 1 बोल दो, ऑन लाइन एल एंड लेट के रेशियो 1 विद द रिक्वायर्ड रेशियो in which P divides AB. K ratio 1 be the required ratio in which P divides AB. अब ये पॉइंट P है, ये है रेशियो K रेशियो 1. ठीक है, सबसे पहले P के कोऑर्डिनेट हमने निकालने हैं. आपको पता है whenever ratio is given, we can find the coordinates of P by using which formula, Kirti? Section formula. So let us find the coordinates of P using section formula. This is K into 3, 3K plus 1 into 2 over adding the components of the ratio. Then K into 7, 7K plus 1 into minus 2 over K plus 1. साथ में लिख दिया करो using section formula. जब भी कभी इसको use करो, लिखना जरूरी, क्योंकि मैंने देखा सारी बुक्स में, मोस्टली बुक में ये लिखा होता है साथ में, यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला. सो यू आर गेटिंग द कोऑर्डिनेट्स ऑफ P, 3k plus 2 over k plus 1, 7k minus 2 over k plus 1. राइट, रेशियो फाइंड करनी है.
के रेशो वन लेट कर ली। लाइन ने इस लाइन को डिवाइड किया तो पूरी लाइन का रोल नहीं होगा, लाइन पे एक पॉइंट होगा जो लाइन ए बी को डिवाइड करेगा, एंड वी हैव सपोज दैट पॉइंट टू बी कौन सा, पी। आपको याद है जब हमने ऐसे क्वेश्चन पहले किए थे तो मैं आपको एक चीज बताती थी कि जब भी आपको रेशो निकालनी है तो पॉइंट दिया होगा। एक चीज जरूर गिवन होती है, पॉइंट गिवन फाइंड द रेशो, रेशो गिवन फाइंड द पॉइंट, और यहाँ पे दोनों चीजें नहीं गिवन थी, ना ही पॉइंट गिवन है ना ही रेशियो गिवन है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कोई ना कोई, जब आपके पास पॉइंट भी नहीं है रेशियो भी नहीं है तो कोई ना कोई और क्लू होगा जिसके थ्रू आप रेशियो को फाइंड कर सको। अब स्टार्टिंग में देखो मैंने क्या बोला था, दिस इज अ पॉइंट ऑन दिस लाइन, हमने पॉइंट को लाइन पे लिया ना, लाइन का पॉइंट है ना दिस पॉइंट, इट बिलोंग्स टू दिस लाइन। अगर ये पॉइंट इस लाइन पे लाए करता है तो थोड़ा नाइन्थ का आप कॉन्सेप्ट याद करो, क्या बताया था आपको नाइन्थ में, इफ ए पॉइंट लाइज ऑन ए लाइन देन इट विल सेटिस्फाई दैट लाइन। व्हाट इट मींस दैट इफ आई पुट द एक्स बाय दिस एंड रिप्लेस वाई बाय दिस देन द टू साइड्स विल बी इक्वल। एक पॉइंट लाइन पे कैसे लाए करता है, अगर हम उस पॉइंट को लाइन पे जाके पुट करें दोनों साइड्स आपस में क्या हो जाए, इक्वल। सो यू राइट डाउन एस P lies on one, therefore x की जगह पे इस पॉइंट का x कोऑर्डिनेट पुट कर दो, 2 3k plus 2 over k plus 1 plus y की जगह पे इस पॉइंट का y कोऑर्डिनेट 7k minus 2 over k plus 1 minus 4, this is the left hand side and this will be equal to the right hand side, that is 0 because P lies on line L। ये कॉन्सेप्ट याद रखना कि अगर कोई पॉइंट लाइन पे लाई करता है तो उसके कोऑर्डिनेट्स लाइन को सेटिस्फाई करेंगे। दैट मींस अगर हम एक्स एंड वाई की वैल्यू को रिप्लेस कर दें देन टू साइड्स विल बी आइडेंटिकल। इज इट ओके, चलो सॉल्व करें इसको। 6k प्लस 4 ओवर k प्लस 1, 7k माइनस 2 ओवर k प्लस 1 माइनस 4 ओवर 1 इक्वल टू 0। अब आपको पता है कि जब भी हमारे पास फ्रैक्शन होती हैं 2/3 प्लस 5/7 फ्रैक्शन को कैसे सॉल्व करते हैं, एलसीएम लेके। अगर आपको दो तीन फ्रैक्शंस की एडिशन से फ्रैक्शन आए, व्हाट डू यू डू, यू टेक द एलसीएम। सिमिलरली दिस सीम्स टू बी फ्रैक्शन सो वी हैव टू टेक द एलसीएम। हाउ टू टेक द एलसीएम, यू नो व्हेन वी आर हैविंग द एक्सप्रेशन लाइक दिस तो क्या कहते हैं टीचर्स आपको, कैसे एलसीएम लेते हैं, जब नंबर सेम हो तो वही नंबर क्या बन जाता है, एलसीएम। यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट, इसका डिनोमिनेटर भी के प्लस वन, इसका डिनोमिनेटर भी के प्लस वन, तो एलसीएम क्या आएगा, के प्लस वन। हैड इट बीन के प्लस वन स्क्वायर तब एलसीएम क्या आता, के प्लस वन स्क्वायर, बड़ी नंबर बड़ी डिग्री एलसीएम में जाती है। बट इसमें क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, वन को हम काउंट ही नहीं करते क्योंकि वन जो है वो एलसीएम में मर्ज हो जाता है, उसका कोई रोल नहीं होता। एज दे आर सेम सो द एलसीएम विल बी के प्लस वन। Now you know the rule of LCM, नीचे वाले denominator के साथ divide, जो answer आया numerator से multiply। जब आप k plus 1 को k plus 1 से divide करोगे कितना answer आएगा, 1, 1 उसके साथ ऊपर जाके क्या हो जाएगा, multiply, same रहेगा 6k plus 4। आपको ये भी पता है कि जब आप 2/3 में 5/3 add करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वैसे ही add हो जाता है अगर denominators same हो, same I am using here। So next plus का sign, फिर वही आप देखना जरा, यहाँ पे नीचे है 1, 1। जब आप k plus 1 को अपने LCM को 1 से डिवाइड करोगे आंसर कितना आएगा, k plus 1। और LCM का रूल क्या होता है, डिवाइड करके जो आंसर आता है वो न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई, तो इट विल बी मल्टीप्लाई विद माइनस 4, आंसर इज मल्टीप्लाई बाय न्यूमिरेटर। LCM डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर, व्हाटएवर आंसर यू आर गेटिंग multiplied with numerator, this is the rule of the LCM, nothing new we are doing। चलिए solve the numerator, plus 7k minus 2 minus 4k minus 4 over k plus 1 equals to 0, k plus 1 goes on to the other side will become 0, so you will be having 6k plus 4 plus 7k minus 2 minus 4k minus 4 equal to 0।
के वाले टर्म्स को कंबाइन कर लो, दिस इज 13k प्लस 4 माइनस 2 2 माइनस 4k माइनस 4 इक्वल टू 0. 13k माइनस 4k बिकम 9k माइनस 2 इक्वल टू 0. 9k इज इक्वल टू 2 इंप्लाइज k इक्वल टू 2 बाय, नोट कर लो कैलकुलेशन. K is equal to 2 by 9. So, हमें तो रेशियो फाइंड करनी थी, राइट? सो द रिक्वायर्ड रेशियो इज K रेशियो 1, विच इज इक्वल टू 2 by 9 रेशियो 1. एंड आई टोल्ड यू रेशियो में हम डिनोमिनेटर में नंबर नहीं छोड़ेंगे, सो वी विल मल्टीप्लाई विद 9 विद द फर्स्ट टर्म एज वेल एज सेकेंड टर्म. This becomes 2:9. So this is the ratio in which the line given by the equation 2x plus y minus 4 equal to 0 divides the line segment joining A and B. अब sometimes paper में इस question को थोड़ा सा बढ़ाया भी जा सकता है कि also find the coordinates of the point. Point के coordinates भी find करो. ये पढ़ा आपका point. पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने के लिए इस पॉइंट में जाके किसकी वैल्यू पुट कर दोगे? K की. व्हाट वैल्यू ऑफ K इज 2:9. अगर पेपर में पॉइंट भी निकालने को आ जाता है तो आपने K की वैल्यू 2:9 यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है? इज इट ओके? सो वेरी इजी, टेक अ पॉइंट, लेट द रेशियो, फाइंड द पॉइंट यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, पॉइंट गोज ऑन द लाइन गेटिंग द वैल्यू ऑफ K एंड विद K रेशियो इज देयर एंड दिस इज द रिक्वायर्ड. So, let us start with the second question. Second question is, find the relation between x and y if the points x, y, 1, 2 and 7, 0 are collinear. देखो अब यहाँ पे दो चीजें, points collinear दिए हुए हैं और हमें relation find करना है. तो क्या रूल लगाओगे? ए बी, इसको ए ए बी सी मान के आप क्या रूल लगाओगे? ए बी प्लस बी सी इक्वल टू सी ए, कुछ और? एरिया ऑफ ट्रायंगल इक्वल्स टू जीरो. पॉइंट्स को लीनियर है तो उनसे बनने वाले ट्रायंगल का एरिया क्या होएगा? जीरो. राइट डाउन, लेट ए, इनको लेट कर लो, नेमिंग कर लो, लेट ए बी सी बी द गिवन पॉइंट्स. इसीलिए आपको एरिया वाला फॉर्मूला करवाया, अदरवाइज इट इज स्किप्ड फ्रॉम द सिलेबस, बिकॉज इट विल हेल्प यू टू डू द थिंग्स इजीली, राइट? सो ए बी सी आर द गिवन पॉइंट्स, एज ए बी सी आर कोलिनियर गिवन है हमें, देयरफॉर एरिया ट्राइंगल ए बी सी दिस इज इक्वल टू जीरो. एरिया ट्राइंगल ए बी सी is equal to 0. So, hum x1 y1 is xy, x2 y2 is 1 2, x3 y3 is 7 0. Value side pe likhiya karo, that will be easy for you. So, this is half, starting with x, x1, 1 followed by 2, y2, minus 2 followed by 3, y3. First term. Plus ka sign, starting with x2, 2 followed by 3, 3 followed by 1. Second term, starting with the x3, 3 followed by 1, 1 followed by 2. This is equal to 0. This is the better way to write the formula. Write the terms of the formula. Right? Now, let us replace the values. This is half. x1 is x, y2 is 2, y3 is 0. x1, y2, y3, I have replaced. Plus, x2 is 1, y3 is 0, y1 is y, plus x3 is 7, y1 is y, minus y2 is 2. This is equals to 0. So, this is half, x into 2, plus 1 into minus y plus 7y minus 14 equal to 0. This is half
2x minus y plus 7y minus 14 equals to 0. I'm just doing the calculation. Note it down very carefully. If any problem, any confusion is there, you can ask. Right? So 2 goes here, becomes 0. 2x minus y plus 7y minus 14 equal to 0. So this is 2x plus minus minus 7y minus 1y, 6y minus 14 equal to 0. To make it more simplified, take 2 as common. X plus 3y minus 7 equal to 0. So x plus 3y minus 7 is equal to 0 is the relation between x and y for which the points A, B, C are collinear, right? So this is the relation. Collinearity ki ye condition, you should remember. And this formula, you should remember. Then the things will be very easy. Chaliye, let us start with third question. Question number third. Find the center of the circle passing through the points this, this, this. अब देखो यहाँ पे तीन पॉइंट्स हैं मेरे पास. पहले तो मैं पॉइंट्स के नाम रखती हूँ. Let A 6 minus 6, B 3 minus 7, and C 3, 3 be the given points. नाम रख लिए पॉइंट्स के. इन पॉइंट्स से पास करते हुए सर्कल का सेंटर वी वांट टू फाइंड. अब देखो एबीसी की जो पोजीशन है कभी ऐसे नहीं हो सकती, क्योंकि अगर एबीसी एक लाइन में हो गए तो इनमें से सर्कल पास कर ही नहीं सकता. सर्कल इज ऑलवेज पासिंग थ्रू थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स. ये नाइन्थ में ये प्रूफ था इसका, डिलीट हो गया था उस टाइम पे, नहीं करवाया था. थ्रू थ्री पॉइंट्स, नॉन कोलिनियर पॉइंट से सर्कल कैन पास. कोलिनियर पॉइंट में से सर्कल नहीं पास कर सकता. सो लेट मी टेक एबीसी लाइक दिस एंड ड्रॉ सर्कल. पहले सर्कल ड्रॉ करते हैं फिर एबीसी लेंगे. Let A be here, B be here. Non-collinear होंगे naturally, ठीक है? हमें इनके coordinates भी लिख लो. 6 minus 6, B के coordinates हैं 3 comma minus 7, and C के coordinates हैं 3, 3. What we want to find, Keshav? Coordinates of the center. So right now let P X Y be the coordinates of center of the circle. Center of the circle. P, X, Y be the coordinates of the center of the circle. Ye aaya center. और हमें निकालने हैं सेंटर के कोऑर्डिनेट्स. दैट मींस वी नीड टू फाइंड एक्स एंड वाई. टू वेरिएबल्स, टू कंडीशंस, टू सिचुएशंस, टू इक्वेशंस आर टू बी फॉर्म्ड. पर वो टू इक्वेशन, वो दो सिचुएशन लाए कहाँ से? क्योंकि डायरेक्टली नहीं दी हुई, हमें कोई कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा जिससे कि हमारे पास दो इक्वेशन बने. एक दोनों इक्वेशन एक्स और वाई में, उनको सॉल्व करके एक्स एंड वाई की वैल्यूज. सॉल्व करने का मेथड इधर एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन और सब्स्टिट्यूशन अकॉर्डिंग टू द गिवन सिचुएशन, राइट? तो सबसे पहले अगर मैं आपको बोलूं दैट आई एम टेकिंग द फर्स्ट कंडीशन टू बी AP इक्वल टू PB, डू यू एग्री विद मी? Radius of the circle, it is always unique. Center to circumference, this is radius. Center to circumference, this is also radius. And in case of a circle, radius is always unique. So write down radii of the circle. So first condition मैंने ले ली circle की radius के थ्रू. Prakrit, is it okay? चलिए. तो आप AP कैसे निकालोगे? Distance formula you know. जब भी कभी दो पॉइंट्स के बीच में आपने फाइंड करना है डिस्टेंस, विच फॉर्मूला इज अप्लाइड? डिस्टेंस फॉर्मूला. चलिए अप्लाई करते हैं. एक्स कॉर्ड मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ ताकि थोड़ा आसान हो जाए. ए के हैं हमारे पास 6 माइनस 6, ये है एक्स कोऑर्डिनेट, दिस इज एक्स कोऑर्डिनेट, दिस इज वाई कोऑर्डिनेट. ए का 6 माइनस 6, पी का एक्स वाई, और बी का
पहले हम ये डिस्टेंस निकाल रहे हैं एपी एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, दैट मींस एक्स माइनस सिक्स होल स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस, दैट इज वाई माइनस फॉलोड बाय माइनस अगेन ब्रैकेट स्क्वायर. लुक एट एपी, इज इट ओके? यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला आई एम फाइंडिंग एपी. दिस इज इक्वल टू पीबी. पीबी दिस इज एक्स कोऑर्डिनेट, पहले बी का एक्स कोऑर्डिनेट थ्री माइनस एक्स होल स्क्वायर प्लस y कोऑर्डिनेट माइनस सेवन माइनस y होल. नोट इट वेरी केयरफुली, x कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस का स्क्वायर प्लस y कोऑर्डिनेट्स के डिफरेंस का स्क्वायर. इज इट क्लियर सक्षम? सक्षम, आइदर यू आर कमिंग टू स्कूल और यू आर एट होम, प्लीज डू अटेंड द क्लासेस रेगुलरली, राइट? इफ यू आर लिविंग इवन अ सिंगल लेक्चर ऑफ मैथ्स, then don't think so that your interest will be inculcated. चलिए next. अब सबसे पहले दोनों साइड पे स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट खत्म कर दो. What to do for vanishing the square root? Squaring both sides. Squaring both sides. So when I will do that, मैं इसी में कर रही हूँ. इसका स्क्वायर एंड इसका स्क्वायर. Square and root get cancelled. You will be having x minus 6 whole square. y minus minus plus 6 whole square, 3 minus x whole square plus, यहाँ पे minus common ले लो, minus 7 plus y whole square, ताकि हमारा minus जो है वो square उसको खा जाए. So you will be having x minus 6 whole square plus y plus 6 whole square equal to 3 minus x whole square. Minus खत्म हो गया, बचा क्या? 7 plus y. देखो यहाँ, just a matter of calculations now. Using the formula a minus b whole square, a square plus b square minus 2ab, a square plus b square plus 2ab equal to a square plus b square minus 2ab, a square plus b square plus 2ab. Note it down. Using the formula a plus b whole square and a minus b whole square, I'm reaching at this. Note karlo. जो चीजें कैंसिल हो सकती हैं उनको कैंसिल करते हैं. एक्स स्क्वायर सेम साइन है कैंसिल, वाई स्क्वायर गेट कैंसिल. ठीक है, अब इधर बच्चा हमारे पास माइनस ट्वेल्व एक्स प्लस ट्वेल्व वाई, 36 प्लस 36 72. दूसरी साइड पे माइनस सिक्स एक्स प्लस 14 वाई प्लस 49. कैलकुलेशन चेक करते ना साथ साथ, क्या? हाँ, 9 भी है. इधर मैंने 36 36 को कंबाइन कर दिया, 49 प्लस 9 58. चेक द कैलकुलेशन साइड बाय साइड. अब हमें यहां से x एंड y के बीच में एक इक्वेशन फॉर्म करनी है. ठीक है, सो लेट अस फॉर्म द इक्वेशन इन x एंड y. सो यू विल बी हैविंग x वाली टर्म्स, सारी इधर ले आओ, कंबाइन कर दो टर्म्स को, प्लस 6x, ये x वाली टर्म्स कंबाइन हो गई, 12y माइनस 14y, दिस इज टर्म्स ऑफ y, कॉन्स्टेंट्स को उधर रहने दो, 58 माइनस 72. क्योंकि हम इक्वेशंस को ऐसे ही लेते हैं, एक्स वाई एक तरफ, कॉन्स्टेंट एक तरफ. दिस बिकम्स माइनस सिक्स वाई माइनस टू वाई इक्वल टू 14, माइनस 14. माइनस सिक्स वाई माइनस टू वाई इज इक्वल टू माइनस 14. और ज्यादा इक्वेशन को सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखने के लिए यू कैन टेक माइनस टू एज कॉमन. दिस बिकम्स 3x प्लस y इक्वल टू माइनस 14. माइनस टू गोज ऑन द अदर साइड, will get divided. So first equation in x and y, you are getting it to be 3x plus y is equal to 7. हाँ जी बोलो. हाँ, मैंने जनरल फॉर्म इक्वेशन की लिखी है.
So, मैंने आपको पहले ही बोला था दो वेरिएबल्स हैं तो दो इक्वेशन चाहिए होंगी. एक इक्वेशन हमने बना ली, एक इक्वेशन कल बनाएंगे. क्या बनेंगी वो इक्वेशन देखने के लिए फिर से जुड़िए कल दिन के.